स्वागत है किसान भाइयों आपका हमारे यूट्यूब चैनल किसान दोस्त में। और मैं हूं आपका एक किसान दोस्त। तो किसान भाइयों, आज हम बात करने वाले हैं मिनी कंबाइन हार्वेस्टर की। ये हमारे एरिया का पहला मिनी कंबाइन हार्वेस्टर है। इसमें दिया है 8 फीट का आगे का कटर, जो कि इससे कट के अंदर जाता है माल। इसमें दी हुई यहाँ पर फैन बेल्टें साइड में और चेन भी दी हुई है। आगे से कटिंग होकर ये पीछे की तरफ जाता है। गेहूँ हुआ, धान, इससे गेहूँ, धान, सोयाबीन सभी फसलें का थ्रेसिंग करने के लिए काम आता है। ये खड़े खड़े वो काटने के लिए है। देख सकते हैं इसमें आगे से कटिंग होकर ये पीछे जाता है। यह है जॉन डियर 5310 पर। और इसमें पीछे के टायर 16/9/28 के हैं ट्रैक्टर में। ये डायरेक्ट ट्रॉली में डालने का गेहूँ विकास 325 मिनी कंबाइन हार्वेस्टर। देख सकते हैं पीछे पूरा PTO सापट। ये छोटा सा टूल बॉक्स है इसमें। और ये ट्रैक्टर पर अटैच है, इसको हम खोल के भी रख सकते हैं। और ये पीछे भूसा इकट्ठा करने के लिए जाली, जिससे हमारे खेत का भूसा इकट्ठा हो सकता है। और इसमें काफ़ी अच्छी थ्रेसिंग होती है। देख सकते हैं ये जाली लगाई हुई है ताकि कुछ अंदर नहीं जाए, सेफ्टी। और इसमें 4-5 क्विंटल का स्टॉक है। गेहूँ 4 या 5 क्विंटल तक इकट्ठा हो सकते हैं। बाद में आप ट्रॉली में डाल सकते हैं। और किसान भाइयों, आप इसे खोल भी सकते हैं। देख सकते हैं विकास 325। ये 55 HP ट्रैक्टर पर है, साइड शिफ्ट गियर पे। काफ़ी पावरफुल ट्रैक्टर है ये जॉन डियर में। ग्लास भी लगाए हुए ताकि गर्म हवा पैरों पर नहीं आए साइड में। और इसमें आगे के टायर 650/16 के हैं। और किसान भाइयों, ये पंप लगे दिखाया, देख सकते हैं पंप लगे हुए आगे ऊपर नीचे करने के लिए। अलग गियर लगाया हुआ इसमें। काफ़ी अच्छा हार्वेस्टर है ये 2019 में ख़रीदा था इन्होंने। देख सकते हैं आप। अगर दोस्तों आप भी हार्वेस्टर लेना चाहते हो तो 60 HP ट्रैक्टर पर लें। और किसान भाई, हमारी वीडियो कैसी लगी, आपको अच्छी लगी हो तो आगे से आगे शेयर करें। धन्यवाद। आपका किसान दोस्त।